डॉक्टर साहब बड़ी मुसीबत में हूँ खैर तो है नाजिर ना दुआ ना सलाम क्या हो गया कहीं शादी के बाद पता तो नहीं चला कि असल उम्र दस साल ज्यादा थे डॉक्टर साहब इससे भी बड़ा मसला है मेरा चेहरा दिन बदन बोड़ा लगने लगा है झुरिया ढलकी हुई जल्द और आंखों के नीचे सिया हल्के सब कहते हैं कि मैं पचास साल का लगने लगा हूँ जबकि मेरी उम्र सिर्फ हाँ नाजिर तुम्हारी उम्र तो सिर्फ उनचास साल है नहीं डॉक्टर साहब मजाक न करें मेरी उम्र सिर्फ तीस साल है ओ भाई तो फिर तो जल्दी आ गया आमतौर पर लोग चालीस की उम्र के बाद आते हैं लेकिन खैर खुश हो जाओ की उनके आज मैं तुम्हें हमेशा जवान रहने के साथ जबरदस्त राज बताने वाला हूँ वाकई डॉक्टर साहब तो जल्दी बताए कहीं मेरे चेहरे पर मजीद झुरियाँ न आ जाए और हाँ वीडियो के आखिर में मैं तुम्हें पाँच मुफीद और आजमुदा नुस्खे भी बताऊंगा उनके इस्तेमाल से तुम हमेशा जवान नजर आओगे इसलिए वीडियो को आखिर तक देखना तो पहले मैं तुम्हें वो सात राज बताता हूँ जिन पर अमल करने से तुम हमेशा जवान नजर आओगे अच्छा बताएं डॉक्टर साहब राज नंबर खुराक डाइट फॉर यूथफुल स्किन अगर हमेशा जवान रहना चाहते हो तो सबसे पहले खाने का ख्याल रखो डॉक्टर साहब यानी रोजाना बिरयानी निहारी और गुलाब जामुन खाओ नहीं नाजिर अगर सेहतमंद जवान और चमकदार जल्द चाहते हो तो उन चीजों से परहेज करो जंक फूड ज्यादा चीनी और तली हुई चीजें जल्द को बोड़ा कर देती है ये चीजें खाओ जिनके इस्तेमाल से तुम हमेशा जवान नजर आओगे हरे पत्तों वाली सब्जियां जैसे पालक साग विटामिन सी से भरपूर फल जैसे लीमू और कीवी प्रोटीन वाली गजाएं जैसे अंडे मछली चिकन और दालें खुश्क मेवा जैसे बादाम अखरोट और किशमिश का इस्तेमाल करो जंक फूड कोल्ड ड्रिंक्स ज्यादा नमक और चीनी उन चीजों को छोड़ दो डॉक्टर साहब मतलब अब मैं बर्गर खाना छोड़ दूँ हा नाजिर क्योंकि ज्यादा चीनी और चिकनाई वाली खुराक जल्द को ढलकने पर मजबूर कर देती है राज नंबर दो पानी पियो जवानी जियो नाजिर ये बताओ रोजाना कितना पानी पीते हो डॉक्टर साहब मैं रोजाना तीन या गिलास पानी पीता हूँ अरे भाई ये तो वो मकदार है जो सहरा में ऊंट भी ना पाए कम पानी पीने से जल्द सूख जाती है झुरियां पड़ती हैं और उम्र ज्यादा लगने लगती है रोजाना कम अज कम आठ से दस गिलास पानी पियो अच्छा डॉक्टर साहब आज से मैं पानी का टैंकर साथ रखूंगा राज नंबर तीन नींद पूरी करो जवानी लौटा नाजिर ये बताओ रोजाना कितने घंटे सोते हो डॉक्टर साहब रात को तीन घंटे सोता हूँ फिर सोशल मीडिया और टीवी देखता हूँ अरे भाई नींद कम करोगे तो जिल्द पर झुरियाँ और आँखों के नीचे सिया हल्के बन जाएंगे कम अज कम सात ऐसी नौ घंटे सोना जरूरी है डॉक्टर साहब तो क्या मैं अपनी रात की फिल्में छोड़ दूँ हाँ नाजिर वरना फिल्म की जगह तुम्हारे चेहरे पर ग्रोनी फिल्म चलने लगेगी राज नंबर वर्जिश करो जवान नजर आओ डॉक्टर साहब जल्द की सेहत का वर्जिश से ताल्लुक है नाजिर वर्जिश करने से खून की गर्दिश बेहतर होती है जिल में निखार आता है और जिस्म जवान नजर आता है डॉक्टर साहब कौन सी वर्जिशें करूँ रोजाना तीस मिनट चहल कदमी करो स्ट्रीचिंग और योगा करो वेट लिफ्टिंग भी कर सकते हो अगर फिटनेस बेहतर बनानी हो तो डॉक्टर साहब यानी सिर्फ अच्छा खाने से काम नहीं चलेगा बिल्कुल नहीं नाजिर अगर जवान रहना चाहते हो तो जिस्म को हरकत में रखना जरूरी है राज नंबर पांच स्किन केयर रूटीन अपनाओ चेहरा साबुन से धोने की बजाय अच्छी स्किन केयर करो इसके लिए रोजाना फीस वॉश से धोना चाहिए अगर धूप में अखिली जगह पर ज्यादा वक्त के लिए रहना हो तो सुनबलाक इस्तेमाल करना चाहिए रात में सोते वक्त नाइट क्रीम और मॉइस्चराइजर लगाना चाहिए तजुब है डॉक्टर साहब क्या मर्दों को भी स्किन केयर करनी चाहिए हाँ नाजिर अगर मर्द भी जवान नजर आना चाहते हैं तो उन्हें भी अपनी जिल्द का ख्याल रखना होगा राज नंबर स्ट्रेस कम करो हर वक्त परेशान रहने से जिल्द पर उसका बुरा असर पड़ता है और जिल्द पर झुरियाँ पड़ जाती है इसीलिए लिए आपने देखा होगा जो लोग ज्यादा फिक्र में मुब्तला रहते हैं वो जल्द बूढ़े नजर आने लगते हैं स्ट्रेस कम करने के लिए मुराकबा आ मेडिटेशन करें ज्यादा हंसने और खुश रहने से भी स्ट्रेस कम होता है और जल्द जवान नजर आती है इसके अलावा स्ट्रेस की एक बड़ी वजह मनफी सोच है मनफी सोच से बची और मुस्बत सोच अपनाएं इससे जल्द की सेहत बेहतर हो डॉक्टर साहब अब से मिलकर ही मेरा आधा स्ट्रेस खत्म हो गया व्यूवर्स अब भी हमारी वीडियोस देखते रहें हम अपने वीडियोज में मिजाया अंदाज में मुस्त मलूम फराहम करते हैं तो वीडियो देखें स्ट्रेस कम करें मलूात में इजाफा करें और जवान नजर आए राज नंबर सात मुस्बत तर्ज जिंदगी अपनाओ अच्छे दोस्त बनाओ जिनका तर्ज जिंदगी मुस्बत हो सुबह जल्दी उठो इससे तबीयत फ्रेश रहती है मुस्बत सोच रखो और मनफी सोच से बचो गुस्सा कम करो और अपने जज्बात को काबू में रखो डॉक्टर साहब आपने तो मेरी जिंदगी बदल दी अब मैं हमेशा जवान नजर आऊंगा हाँ नाजिर बस उन बातों पर अमल करो और तुम हमेशा बीस साल के लगोगे डॉक्टर साहब आपने कहा था कि हमेशा जवान नजर आने के लिए आप मुझे पाँच नुस्खे बताएंगे हाँ नाजिर अब मैं तुम्हें पाँच ऐसी चीजें बताता हूँ जिनके इस्तेमाल से तुम हमेशा जवान नजर आओगे नुस्खा नंबर एक मेथी दाना का इस्तेमाल करें मेथी दाना की तासीर गर्म होती है इसलिए गर्मियों में एक चाय का चम्मच और सर्दियों में दो चाय का चम्मच रात के वक्त पानी में भिगो बोते सुबह निहार इस्तेमाल करें मेथी दाना के इस्तेमाल से आप आयरन की कमी से महफूज रहेंगे टीसिटो स्टीरोन का लेवल अपने ठीक रहेगा इसी तरह शुगर कंट्रोल करने में मेथी दाना बहुत मदद करता है शुगर के मरीजों से गुजारिश है कि पहले अपने डॉक्टर से मशवरा कर लें नुस्खा नंबर दो खशखाश का इस्तेमाल करें। खशखाश की तासीर सर्व होती है इसलिए गर्मियों में एक चाय का चम्मच और सर्दियों में आधा चाय का चम्मच रात के वक्त पानी में भिगो दें सुबह के वक्त उनको पेस लें और दूध में मिलाकर इस्तेमाल करें खशखाश में मिनरल्स और विटामिन होते हैं इसके अंदर अच्छे वाले फैट्स होते हैं खशखाश में कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन होते हैं इसी तरह इसके अंदर फास्फोरस मैग्नीशियम जीनक और कैल्शियम भी पाए जाते हैं इन चीज़ों से हाजमा बेहतर होता है हड्डियों में मजबूती आती है और सबसे अहम बात यह है कि खशखाश आपको दर्द से निजात दिलाने की सलाहियत रखती है दिल की सेहत के लिए भी खशखाश बहुत अहम है इसके अलावा जल्द को तरोताज़ा रखने में खशखाश मददगार होती है नुस्खा नंबर तीन अलसी के बीज इस्तेमाल करें अलसी के बीज की तासीर भी गर्म होती है इसलिए गर्मियों में आधा चाय का चम्मच और सर्दियों में एक चाय का चम्मच इस्तेमाल करें अलसी के बीज इस्तेमाल करने का तरीका यह है कि पहले इसे हल्का कोट लें इसके बाद हल्की आँच पर थोड़ा सा भून लें रात को पानी में भिगो दें और सुबह दूध में अधही में मिलाकर इस्तेमाल करें अब इसे दलिया में भी मिलाकर इस्तेमाल कर सकते हैं अलसी में ओमेगा थ्री फेटी एसिड ज्यादा मकदार में पाया जाता है ओमेगा थ्री फेटी एसिड एक अच्छा एंटीऑक्सीडेंट है जो कैंसर से बचाने में मदद करता है अलसी कोलेस्ट्रोल और वजन कम करने में मदद करता है इसके अलावा अलसी ब्लड प्रेशर को नॉर्मल रखने में भी बहुत मदद करता है नुस्खा नंबर चार किशमिश का इस्तेमाल करें किशमिश को इस्तेमाल करने का तरीका यह है कि एक टेबल स्पून किशमिश रात के वक्त पानी में भिगो दें और सुबह इसको इस्तेमाल करें यह खाने में बहुत लजीज होते हैं किशमिश में एरन पाया जाता है जो खून की कमी से बचाता है इसमें कैल्शियम है जो हड्डियों को मजबूत करता है किशमिश में पोटाशियम पाया जाता है जो ब्लड प्रेशर को नॉर्मल रखने में मदद करता है किशमिश में विटामिन ए होता है जो आंखों की सेहत के लिए बहुत मुफीद है नस्खा नंबर पांच बादाम का इस्तेमाल करें बादाम के इस्तेमाल करने का तरीका यह है कि आठ बादाम लें, उनको रात के वक्त पानी में भिगो दें, सुबह उनका छिलका उतारकर उन्हें चबाकर कर खाये आ दूध के साथ शेक बनाकर पी लें बादाम में फाइटुक एसिड होता है जो जिस्म को नुकसान पहुंचाता है बादाम को पानी में भिगोने और उसका छिलका उतारने से ये नुकसान नहीं पहुँचाता बादाम में तकरीबन सभी जरूरी विटामिन और मिनरल्स पाए जाते हैं बादाम दिल और दिमाग की सेहत के लिए बहुत मुफीद होता है इसके अलावा ये जिस्म के तमाम आजा की सेहत के लिए भी बहुत फायदा मंद होता है दोस्तों ये है वो पांच चीजें जिनमें से आप अगर कोई एक भी रोजाना सुबह निहार मुन इस्तेमाल करेंगे तो बढ़ती उम्र के साथ आपके चेहरे पर जो झुरिया नजर आती है आप उनसे महफूज रहेंगे और लोग ये कहने पर मजबूर हो जाएंगे कि उग्रचे आपकी उम्र ज्यादा है लेकिन आप चेहरे से बिल्कुल जवान लगते है व्यूवर्स आखिर में आपसे गुजारिश है की वीडियो पसंद आए तो लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें हमारे चैनल डॉक्टर ए एस एन हेल्थी हमेशा को सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए सेहतमंद रहें, खुश रहें अल्लाह हाफिज